क्या ये 24 नंबर है? हाँ। मुझे मार्क ने भेजा है। आ जाओ, यहाँ कब से तुम्हारा इंतजार हो रहा है। चलो दोस्तों, चलो। जल्दी, गेम शुरू होने वाला है। कौन है वहाँ? जल्दी आ जाओ अंदर। ओके। चलो। हे, कौन खेल रहा है? हमारा रीजनल चैंपियन। क्या ये वही है? वाह, आ जाओ। मैं यहाँ अपने दोस्त के लिए आया हूँ। उसकी जगह खेलूंगा। उसका सारा उतार दूंगा। ये तो वही है। इस रात के बारे में जब सोचती हूँ हमेशा लगता है यही वो लम्हा था जब मैंने लिन यांग को जाना। यहाँ ये जो बिलियर्ड रूम में लड़का है सच में वही है जो स्मार्ट है, टैलेंटेड है, जो कोई रूल्स नहीं मानता, जो किसी रिजल्ट की परवाह नहीं करता, हार या जीत की, जो बड़े आराम से खड़ा है। एक चाइनीज लड़का। ये एक बिलियर्ड का शौकीन है और जिसके साथ खेल रहा है वो इस रूम का बेस्ट प्लेयर है। तुमसे भी अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा। ये रीजनल चैंपियन है। इस बिलियर्ड रूम में कभी नहीं हारा। ये जगह इसके लिए बहुत लकी है। तो दिखाओ अपना टैलेंट। प्रीटी बॉय, आज तुम हार कर रोने वाले हो। क्या लगता है कौन ब्रेक करेगा? ऑरेंज बॉल। आज का रेफरी कौन है? मैं बनूंगी। अच्छा शॉट था। और ये क्लियर, मजेदार। ओके गाइस, क्या लगता है आज कौन जीतेगा और आज कौन हारेगा? आज का गेम बहुत मजेदार होगा, तो क्या लगता है आपको? Congrats, man. शुक्रिया। वैसे क्या तुम इस साल वाले 9 बॉल ओपन में खेलने जा रहे हो? नहीं, अभी उतना नहीं आता मुझे। हाँ, सही है। हाय।
हाय। क्या तुम एक दूसरे को जानते हो? ओह, तुम एक दूसरे को जानते हो? हाँ हम बस अभी मिले हैं। हाँ, क्या ये तुम्हारी दोस्त है? सच कहूँ तो लगती तो है। हाँ बिल्कुल, वो हम एक दूसरे के दोस्त हैं। चलो दोस्तों, हम चलते हैं। इन दोस्तों को बात करनी होगी। गुआ, चलो वहाँ चलते हैं। मेरा बैग, एक मिनट। वो ये काफी अच्छा है। चलो खेले। ऐसा करो, तुम शुरू करो। हाय, ये मेरे दोस्त का नंबर है। उसने बोला अगर तुम हारते हो तो ड्रिंक उसकी तरफ से। तुम्हारा नाम क्या है? लिन। आज की सारी ड्रिंक्स लिन की तरफ से, ओके? चिंता मत करो, पैसे मैं ही दूंगा। थैंक्स मैन। चलो फिर मिलते हैं। है, उनको 2 ड्रिंक्स देना प्लीज। हाँ बिल्कुल। ओके। एक नंबर को हिट करो। हेलो, ये आपके लिए आज के विनर की तरफ से। ओह, नहीं, वो- मैं जीता हूँ, सब मेरी तरफ से। नॉन अल्कोहलिक। थैंक यू। कौन सी लोगी? ये वाली। थैंक्स, नाइस प्ले। सुवे। हाँ, कमिंग। मैं चलती हूँ। क्या तुम्हें नहीं लगता तुम कबाब में हड्डी बन रही थी? हाँ। तुम यहाँ क्या कर रही हो? ओह, वो मुझे अपनी दोस्त के साथ यहाँ आना था। मुझे पता चला कि काफ़ी अच्छे प्लेयर्स यहाँ पर आने वाले हैं, तो मैं देखना चाहती थी उन्हें। वो मैंने 9 बॉल ओपन के लिए भी नाम दिया है। प्रोफेशनल? उम, तो मुझे जाना चाहिए या नहीं? वो मेरे साथ आई थी। कह दो तुम्हें कुछ काम है। सही रहेगा क्या? अगर गो को उसमें इंटरेस्ट नहीं हुआ तो? मैं 30 की हूँ, मानो मेरी बात। तुम कबाब में हड्डी हो। तुम अपने दोस्तों के साथ आई हो? हाँ, वो मेरे साथ जो थी वो मेरी दोस्त थी। तुम साथ रहती हो? नहीं, हम दोनों साथ में नहीं रहते, पर पास में रहते हैं। तो फिर तुम उनके साथ ही वापस जाओगी? मेरी दोस्तों के हे गो, मुझे जाना होगा। मैं तुम्हारे लिए टैक्सी बुक करती हूँ। नहीं, मैं कर लूँगी। ओके। कल फोन करूँगी। अ, अ, वो उसे कुछ काम आ गया तो इसीलिए वो चली गई। मैं ले चलूंगा तुम्हें। तुम लेकर चलोगे?
तुम्हारे रास्ते में पड़ेगा? मैं तो देर से जा सकता हूँ, पर तुम नहीं। तुम्हें डर लग रहा है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। वो बस मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहती। मैं पहले भी कोई बात नहीं, अगर तुम्हें तकलीफ नहीं है तो चलो। चलो।